नमस्कार दोस्तों, स्टार इन रेफ्रिजरेटर। ये जो रेफ्रिजरेटर्स होते हैं इसमें जो स्टार होता है, देखिए ये 4 स्टार है, ये 3 स्टार है, ये 1 स्टार है, ये 3 स्टार है, ये 2 स्टार है, तो ये 2 स्टार है, तो ये 1 स्टार है। तो रेफ्रिजरेटर में स्टार का क्या मतलब होता है? तो दोस्तों सीधा सीधी हिसाब है, जितना कम स्टार होगा उतना ज़्यादा बिजली खाएगा और जितना ज़्यादा स्टार होगा उतना कम बिजली खाएगा। हर एक कंपनी 1 स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार, 4 स्टार, सब स्टार की फ्रिज बनाती है। सबसे सस्ता होता है 1 स्टार का फ्रिज। सबसे सस्ता तो होगा लेकिन बिजली बहुत खाएगा, और सबसे महंगा होगा 5 स्टार का फ्रिज। वो महंगा तो होगा लेकिन वो बिजली बहुत कम खाएगा। बहुत लोग क्या करते हैं कि 1 कम स्टार का फ्रिज ले लेते हैं, कम दाम में मिलता है, सोचता है 3-4 हज़ार रुपये, 5 हज़ार, 10 रुपये बचा लूँगा मैं। 1 साल 2 साल के बाद वो कम स्टार वाला रेफ्रिजरेटर इतना बिजली खाता है कि 5 स्टार से भी महंगा पड़ जाता है। तो स्टार का मतलब होता है 1 स्टार मतलब स्टार्टिंग, 1 स्टार से अच्छा 2 स्टार, 2 स्टार से अच्छा 3 स्टार, 3 स्टार से अच्छा 4 स्टार, 4 स्टार से सबसे टॉप होता है 5 स्टार। समझ रहे हैं? सीधा सीधा हिसाब है। जितना ज़्यादा स्टार होगा फ्रिज की कीमत तो थोड़ी ज़्यादा होगी लेकिन वो बिजली कम खाएगा। जितना कम स्टार होगा फ्रिज की कीमत तो कम होगी लेकिन बिजली बिल आपको 1-2 साल के बाद आपको बहुत ज़्यादा वो महंगा पड़ जाएगा। लाइक सब्सक्राइब भरपूर कीजिएगा।